وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد इंसान फितरी और जिबिल्ली तौर पर कमज़ोर ज़ईफ पैदा किया गया है, कमज़ोर बनाया गया है। फितरी और यूं कह लीजिए जिस्मानी लिहाज से जिन्नात इंसान से ज़्यादा ताकतवर हैं, फिर फरिश्ते जिन्नात से भी ज़्यादा ताकतवर हैं। कोई मखलूक जितनी ज़्यादा ज़ईफ़ और कमज़ोर होती है उसे इमदाद की ज़्यादा ज़रूरत होती है। कमज़ोरी, ज़ुल, आजज़ी, बेबसी जिस कदर ज़्यादा होगी उतनी ही ज़्यादा नुसरत व इमदाद की वो ज़रूरतमंद होगी। अलबत्ता मोमिन के लिए अल्लाह पर भरोसा रखने वाले के लिए ये जिस्मानी फितरी कमज़ोरी, ये बेबसी कुछ ज़्यादा अहमियत नहीं रखती, क्योंकि उसके पास एक मजबूत तरीन हथियार होता है। और आपको पता है मोमिन का मजबूत तरीन हथियार दुआ है। दुआ अद्दुआ सिलाहुल मोमिन, ये मोमिन का हथियार है। जिस शख्स ने इस हथियार से अपने आप को मुसल्ला रखा उसे किसी किस्म की कमजोरी, बेबसी कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता, क्योंकि उसकी हर कमजोरी का इलाज और हर बेबसी का मदावा करने वाली जात मौजूद होती है। बेसरो सामानी या किल्लत व कसरत, ये उस मर्द मोमिन की निगाह में कोई वक़्त हैसियत नहीं रखती। कसरत को किल्लत में बदल देना, किल्लत को कसरत पे गालिब कर देना, वो अच्छी तरह समझता है कि ये किसी इंसान का नहीं रहमान का काम है। कम मिन फ़ियतिन कलीलतिन गलबत फ़ियतन कसीरतन बिइज़्निल्लाह।
بہت ساری چھوٹی چھوٹی ٹولیاں صرف اللہ کی مشیت اور ارادہ تکوینی کے وجہ سے بڑی بڑی جماعتوں پر غالب آ جایا کرتی ہے۔ ضرورت ہے صرف توکل اور اس شہنشاہ پر بھروسہ کرنے کی۔ آدمی خود کچھ نہیں کر سکتا، اپنا ہتھیار استعمال کرے۔ تھوڑی سی تعداد جن میں سے کچھ تو اپنا گھر بار، امن چمن، وطن، رشتے دار سارے چھوڑ چھاڑ کے ہجرت کر چکے ہیں، کچھ یہ ہے اور کچھ وہاں کے غریب لوگ ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں ہم نے ارادہ کر لیا کہ اس تھوڑی سی غریب سی تعداد کو بڑے بڑے کفر کے فرعونوں پر غالب کریں۔ ادھر سے قافلہ آ رہا ہے، 50,000 دینار کے سامان کے ساتھ، شام سے تجارتی قافلہ ہے مکے والوں کا، ان کی ساری جمع پونجی لگی ہوئی ہے اس پر، 50-60 آدمی اس کی حفاظت پر معمور ہیں۔ مسلمانوں کو پتہ چلا بھئی یہ بھی آ رہے ہیں، ان کی معیشت پہ ضرب لگاؤ۔ ادھر ان کو بھی پتہ چل گیا، انہوں نے فوراً لوگ بھیج دیے مکے کی طرف کہ اپنے مال کی خود حفاظت کرو۔ وہ جس طرح تھے وہ بھی مسلح ہو کے، تقریباً 950 آدمی، تقریباً 1,000 آدمی، وہ بھی اپنا مال بچانے کے لیے نکل پڑے۔ قافلہ تو ساحل سمندر سے نچلی جگہ پہ نشیب سے ہوتا ہوا نکل گیا، سامنے لشکر مشرقین مکہ کا آ گیا۔ اللہ فرماتے ہیں یہی تو ہماری مرضی تھی، کما اخراجا کا ربو کا ممبرتے کا بالحق، یہ ہم نے ہی تو نکالا تھا آپ کو۔ مسلمان کتنے ہیں؟ 313 ہیں، بعض نے 311 لکھے ہیں، 313 ہوں 311 ہوں، یہ تو بہت تھوڑی سی تعداد ہے نا۔ تیسرا حصہ ہے، اور پھر ہے کیا؟ 2 گھوڑے، 70 اونٹ، باقی سارے پیدل۔ کچھ تیر ہے تلوار نہیں، تلوار ہے تو ڈال نہیں، یہ ہے تو سواری نہیں۔ اللہ اکبر، اپنے سے 3 گنا لشکر سامنے ہے۔ مدینے سے 20 میل کا فاصلہ ہے اس مقام بدر کا، وہاں پانی تھا، پڑاؤ لوگ اکثر کرتے تھے، کیونکہ جہاں پانی ہوتا تھا نا عرب لوگ اس جگہ کو تو نعمت بڑی سمجھتے تھے، غنیمت، وہاں پڑاؤ آتے جاتے۔ ہوا یہ کہ اس پانی والے گھاٹ پر قبضہ ہو گیا مشرکین مکہ کا، اور مسلمان مومن جو تھے یہ ریتلی جگہ پہ، وہ پکی مضبوط جگہ پر۔ یہ جو ہے ان کے پاؤں کے نیچے ریت ہے، پیر جمتے ہی نہیں ہیں، بھائی لڑیں گے کیسے؟ پھر یہاں تو پانی بھی نہیں ہے، پانی پر بھی ان کا قبضہ ہے۔ پھر شیطان جو ہوتا ہے وسو سے ڈالنے والا، ایسے موقعوں پر وہ تیار رہتا ہے۔ اب کیا ہوگا، کیا کرو گے تم؟ اگر تم سچے ہوتے تو یوں آ کے پھنس جاتے صحرا میں، لیکن وہ کچے نہیں تھے، وہ تو پکے تھے نا۔ اللہ اکبر، مضبوط ایمان والی ٹیم تھی۔ رات کو کیا ہوا؟ رات کو، چلو دن کو تو جو ہوا ہوا، پریشانی ہی پریشانی ہے۔ اپنے سے 3 گنا بڑا لشکر ہے، پانی بھی نہیں ہے اور ریت ہی ریت ہے۔
اللہ نے سکون کی نیند طاری کی، حالانکہ ایسے موقعوں پہ سکون کی نیند نہیں آتی ہے. اِذْ يُغَشِّيكُمُ النُّعَاسَ أَمَنَةً مِّنْهُ، اللہ فرماتے ہیں جب تمہیں اللہ کی جانب سے ایک امن والی اونگ تمہیں ڈھانپ رہی تھی. کس کی جانب سے؟ من ہو، اس کی جانب سے. یہ اللہ نے امانتن، پرسکون ہو گیا ہر کوئی، جیسے کل تو کوئی لڑائی ہے ہی نہیں. اِذْ يُغَشِّيكُمُ النُّعَاسَ أَمَنَةً مِّنْهُ، جب امن والی سکون والی نیند آئی اور اونگ آئی، اللہ فرماتے ہیں وَيُنَزِّلُ عَلَيْكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً، اللہ نے ایسا انتظام فرمایا کہ موسلادھار بارش شروع ہو گئی، دلوں میں بھی اطمینان آ گیا. وہ امن اونگ کی وجہ سے دلوں میں اطمینان آنے کے بعد اللہ نے کیا کیا؟ یو نزل علیکم من السماء ماء، اللہ نے آسمان سے پانی نازل فرمایا، بارش برسائی. کیوں بارش برسائی؟ اللہ فرماتے ہیں چار فائدے دینے کے لیے. کتنے فائدے؟ لِيُطَهِّرَكُمْ بِهِ، تاکہ تم وضو اور غسل وغیرہ بھی اس پانی کے ساتھ کر لو. پانی جمع ہو جاتا تھا نا نشے میں، گڑوں میں بھر لیا. لِيُطَهِّرَكُمْ بِهِ، تاکہ تمہیں اس پانی کے ذریعے تمہاری طہارت کا بھی انتظام کرے. وَيُذْهِبَ عَنكُمْ رِجْزَ الشَّيْطَانِ، اور شیطان کا وسوسہ بھی دور کر دے. والے یرب تعالی قلوبکم، تاکہ اپنی مہربانی کے ذریعے تمہارے دلوں پر گانٹھ لگا دے. سمجھ آ رہی کہ نہیں؟ پھر آتے ہو سانو سرک کی نہیں سمجھ آتی، ہوں تو سمجھ آ رہی ہے. ہاں والے یرب تعالی قلوبکم، تاکہ گانٹھ لگائے. گانٹھ لگانا ہمت دینا، تسلی دینا، اطمینان دینا. والے یرب تعالی قلوبکم ویثبت به الاقدام، تاکہ تمہارے پاؤں کے نیچے والی ریت کو پانی کے ذریعے جمع کر تواڈے پیر تواڈے مضبوط کر دے. یثبت به الاقدام، تاکہ تمہارے پاؤں جمائے، تمہارے دل جمائے، شیطان کو بھگائے، اور تمہارے وضو اور غسل کے لیے پانی برسائے. کتنے فائدے؟ اچھا جی، بڑے خوش ہو گئے، سبحان اللہ، یہ تو بڑا اچھا انتظام ہو گیا. مشرکین کے پاؤں کے نیچے کیچڑ بنا دی، اب وہ پھسل رہے ہیں، اور مومنوں کے پاؤں جم گئے. جب آمنے سامنے ہوئے، اپنے سے تین گنا زیادہ لشکر آئے، مگر اللہ کے پاک پیغمبر اللہ سے دعا کر رہے ہیں. اللہم انجز لی ما وعدتنی، اے اللہ جو تو نے میرے ساتھ وعدہ کیا ہے وہ پورا کر. وعدتنی، اے اللہ پورا کر
जो इनाम का तुझे तूने मुझे ख्वाब में दिखाया वो पूरा कर। अल्लाहुम्मा इन तोलका दिल्ली साबता, ए अल्लाह ये हैं तो मुट्ठी भर लोग, हैं तो थोड़े अल्लाह लोग, मगर ये हैं थोड़े मगर हैं तेरे, हैं तेरी पूजा करने वाले, तेरे से दिल लगाने वाले, तुझसे मांगने वाले, तेरे आगे झुकने वाले, तुझे सजदा करने वाले। इन तो लिख हाथ गिल्ली साबा, अगर ये मुट्ठी भर लोग आज तूने यहाँ खत्म कर दिए, लन तो बदा फिल्लर दे अबदा, फिर तू इस सरजमीन पर कभी तुझे सजदा नहीं किया जाएगा, कभी तुझे पूजा नहीं जाएगा। ए अल्लाह अगर तेरे पुजारी यही है, ये जो मैं निकाल के ले आया हूं, ये जो तेरे सामने हाजिर नाजिर मौजूद है अल्लाह, ये जो लब्बैक कह के अपनी हथेलियों पे जान रख के आ गए हैं, अगर ये आज यहाँ मुट्ठी भर लो खत्म हो गए, तो फिर इस सरजमीन पर तुझे सजदा करने वाला कोई नहीं रहे। अल्लाह ने सुना, अल्लाह सुनता भी है समझता भी है, सुन समझ के रिजल्ट भी निकालता है। मुशरकीन के माबूदों की तरह अल्लाह ऐसा नहीं कि न सुनता हो न समझता हो न कोई रिजल्ट निकालता हो। अल्लाह सुनता है। लोग कहते हैं मेरी सुनता नहीं तेरी मोड़ता नहीं, भाई तेरी क्यों नहीं सुनता? वो कहता है मैं गुनाहगार हूँ इसलिए मेरी नहीं सुनता। गुनाहगारों का जो बड़ा हेडमास्टर था ना गुनाहगारों का, वो इबलीस है, अल्लाह ने उसकी भी सुन ली थी। सुनी थी कि नहीं? उसने भी कहा था मुझे क्यामत तक मोहलत दे, तो अल्लाह ने दी कि नहीं? दी है ना। तो इंसान तो फिर भी अशरफुल मखलूकात है, ये कैसे हो सकता है कि इसकी नहीं सुनता है? और ये तो पुकारने वाले भी सैयदुल अंबिया हैं। अल्लाह अकबर। अल्लाह ने नक्शा क्या बयान किया है? इज तस्तगीसून रब्बकुम, जब तुम अल्लाह को अपने रब को गौस मान कर पुकार रहे थे, तस्तगीसून रब्बकुम, गौस कौन है? यूं हाथ बांध के ना बैठा करें जैसे आप बैठे हैं, हाथ ऐसा नहीं, मस्जिद में ऐसे हाथ नहीं बांध के बैठते, ऐसे ऐसे नहीं बैठना चाहिए ना। वैसे तो बैठना चाहिए बेशक हाथ बांध के बैठे, लेकिन घुटने खड़े करके और हाथ, इसको कहते हैं गोठ मारना, इख्तिबास, ये मस्जिद में ठीक नहीं। ये डेरे वगैरह पे बैठे हूं तो फिर चलो खैर है। फरमाया इज़ तस्तगीसूना रब्बकुम, वो वक्त भी बड़ा आलीशान था जब तुम फरियाद कर रहे थे अपने रब से, तो रब ने क्या किया? फस्तजाबलकुम, उसने तुम्हारी फरियाद को कबूल कर लिया। कबूल करने के बाद उसने क्या नतीजा निकाला? उसने कहा अन्नी मुमिद्दुकुम बे अल्फ मिनल मलाइकते मुर्दफीन। अल्लाह कहते हैं फस्तजाब लकुम, उसने तुम्हारी दुआ कबूल कर ली। और क्या कहा? अन्नी मुमिद्दुकुम, मैं तुम्हारी इमदाद करने वाला हूं बे अल्फ मिनल मलाइकते मुर्दफीन। लगातार यके बाद दीगरे उतरने वाले हजार मलाइका के साथ, कितने फरिश्ते? हजार फरिश्तों के साथ मैं तुम्हारी इमदाद करने वाला हूं। अल्लाह फरमाते हैं ए मेरे पाक पैगंबर, ये तो हजार का बदला हजार से आया। आया कि नहीं? मुशरकीन कितने थे? अल्लाह कहते हैं मैं हजार फरिश्ते दे देता हूं। एक वहां उनका खड़ा था कुर्ज बिन जाबिर मुहारबी, काफरों का एक सरदार। वो कहने लगा
मैं अपने कबीले के 3,000 बंदे भी ले आता हूँ, आज इन मुसलमानों को नए मजहब वालों को यहीं ख़त्म करो। अच्छा, अल्लाह कहते हैं ठीक है, आज को हमने चूंकि इस बदर को यौमुल फुरकान बनाना है तो आज पता चलेगा ना फर्क हक को बातिल का, चलो ले आओ जितने ले आने, हम भी ले आते हैं। उसने कहा 3,000, अल्लाह ने कहा इत्तकूलु लिल्मुमिनीना, ए मेरे पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब आप कह रहे थे मोमनों को अलैयकफियकुम, ओ मोमनो क्या तुम्हें काफी है कि नहीं, क्या काफी है कि नहीं, अय्युमिद्दकुम रब्बुकुम बिसलासते आलाफिन मिनल मलाइकते मुनज़लीन। अल्लाह के पाक पैगंबर कह रहे हैं ओ मोमनो घबराने की जरूरत नहीं, ये अफवाह जो फैलाई जा रही है कि फलां सरदार इनका 3,000 और बंदे ले आ रहा है, तो मेरा अल्लाह भी कह रहा है अलैयकफियकुम अय्युमिद्दकुम रब्बुकुम, तुम्हारा रब भी मजीद कह रहा है बिसलासते आलाफिन मिनल मलाइकत मुनज़लीन। अगर वो 3,000 ले आते हैं तो हम 3,000 फरिश्ते ले आते हैं। अल्लाह हो अकबर। हाँ, इंसान थोड़े हों, बेशक हों, भरोसा रब पर हो तो अल्लाह कहता है हम सिर्फ तेरे इस ईमानी भरोसे की लाज रखते हुए आसमान से नूरी फौजी भेज देंगे। अच्छा जी, अल्लाह कहता नहीं सिर्फ 3,000 नहीं, हम इससे ज्यादा भेज देंगे। सुभान बला इन तस्बिरु बला, हाँ हाँ क्यों नहीं, इन तस्बिरु अगर तुम डट के रहो जम के रहो, बला इन तस्बिरु अगर तुम जम के रहो, वत्तको और अल्लाह से डरते रहो, कितनी बातें, बला इन तस्बिरु तुम दीन पर अपने कदमों पर अपने अकीदे पर अपनी दुआओं पर अपने नजरिए पर अपने आमाल पर डट के रहो, सबर करके रहो, वतत्तकू और हर हाल में अपने रब से डरते रहो, वयातूकुम मिन फौरिहिम हादा, और बेशक जहां तुम खड़े हो यहां अचानक हजारों की तादाद में आ जाएं तो तुम्हारा रब तुम्हें फिर भी अकेला छोड़ने वाला नहीं, युम देदुकुम रब्बुकुम बिखमसत आलाफिन मिनल मलाइकते मुसव्विमीन। पहले 1,000 मुर्दफीन, 3,000 मुनज़लीन, 5,000 मुर्दफीन। अल्लाह फरमाते हैं नाजिल करने वाले भी हम, उनको ओहदे देने वाले भी हम उन पे मोहरें लगाने वाले भी हम, अल्लाह कहते हैं लगातार भेजने वाले भी हम, जिस अल्लाह कहते हैं फिर हमने जो फरिश्ते नाजिल किए उन फरिश्तों को भी हमने कह दिया था, क्या कह दिया था, इद यू ही रब्बो का इलल मलाइका। मोमनों को अपने पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए खुशखबरी सुनाई, परेशान ना हो, अल्लाह की इमदाद हमारे साथ है, और इमदाद भी क्या, नूरी फरिश्ते हैं। ये तसल्ली दिलवाई मोमनों को बज़बाने पैगंबर,
और खुद फरिश्तों को क्या कहा अल्लाह ने, भाई अल्लाह ने जो भेजे थे उनको भी तो कुछ समझाया होगा ना क्या करना है वहां जाकर। अब उसका तज़करा हो रहा है सूरतुल अनफाल में, इद यूही रब्बुका इलल मलाइका, जब तेरा रब फरिश्तों को हिदायत दे रहा था कि अन्नी माकुम, अब देखो तवज्जो, मोमनों को कहा जा रहा है फरिश्ते तुम्हारे साथ आ गए हैं लड़ने के लिए दुश्मन से, और फरिश्तों को अल्लाह कह रहा है घबराना नहीं मैं तुम्हारे साथ हूं। कोई पता चला या नहीं, कोई पता चला या नहीं चला? मोमनों को तसल्ली देने के लिए फरिश्ते, और फरिश्तों को तसल्ली कौन दे रहा है? तो फिर इमदाद देने वाला कौन है? हाँ, तो ये समझे ना आप फर्क। इल्योही रब्बो काइलल मलाइकाते अन्नी माकुम, अल्लाह फरिश्तों को कह रहा है मैं तुम्हारे साथ हूं, तुम्हें भी घबराने की जरूरत नहीं, क्योंकि असल इमदाद किसकी होती है? अन्नी माकुम, मैं तुम्हारे साथ हूं। तुमने क्या करना है? फसब्बतुल्लज़ीना आमनू, तुमने मुसलमानों की गोया हौसला अफजाई करनी है, तुमने सिर्फ यही करना है कि भाई हाँ हम भी साथ हैं। सअल्की फी कुलूबिल्लज़ीना कफरुर रुबा फज़रबू फौक़ल अनाक, अल्लाह फरमा रहे हैं मैं तुम्हारे साथ हूं, तुमने क्या करना है? सअल्की फी कुलूबिल्लज़ीना कफरुर रुबा, तुमने नजर आकर काफरों के दिलों में रोब डाल देना है कि उन काफरों को मालूम हो कि मुसलमानों को तो बहुत बड़ा लश्कर है, बेशक मुसलमानों को नजर ना आना लेकिन काफरों के दिल में रोब डालने के लिए नजर आना है। ये बुखारी की हदीस में आता है ऐसा वाकया कि एक सहाबी कहते हैं मैं अपने घोड़े पर एक मुशरिक का पीछा कर रहा था, मुझे अपने आगे से किसी की आवाज आई एक फारस की, जैसे कोई घोड़ सवार हो और उसका कोड़ा लहरा रहा हो, आवाज आ रही थी और वो कह रहा था अकदम हैजूमो, हैजूम किसी फरिश्ते का नाम होगा, वो उसको कह रहा था अकदम हैजूम, हैजूम आगे बढ़। और मैंने देखा मुझसे जो आगे जा रहा था दुश्मन, उसके मुंह पर ऐसी जरब लगी कि वो घोड़े से उलट कर गिरा, उसकी नाक और पूरा मुंह जख्मी था जैसे किसी ने इसके मुंह पर कोड़ा मार दिया हो। तो जब रसूल अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस अंसारी सहाबी ने ये बात बताई तो आपने फरमाया हाँ हाजा मददुम मिनस समा इस्सालिसा, ये तीसरे आसमान के फरिश्ते थे। सअल्की फी कुलूबिल्लज़ीना कफरुर रुबा फज़रबू फौक़ल अनाक वज़रबू मिनहुम कुल्ल बनान, एक तो इनकी उंगलियां काटो ताकि तलवार पकड़ने के काबिल भी ना रह जाए, और दूसरा इनकी गर्दनों के ऊपर से ये नहीं इनकी खोपड़ियां उड़ाओ ताकि झंझट ही खत्म हो जाए, ये नहीं कि थोड़ा बहुत जख्मी और तड़पता रह जाए या बच जाए, ना एक तो इनको बेकार करो ये लड़ने के काबिल ना रहे। फज़रबू मिनहुम कुल्ल बनान, इनके जोड़ों पे मारो, इनकी उंगलियां काट डालो और इनकी खोपड़ियां उड़ाते जाओ। अल्लाह फरमाते हैं ये जो हमने किया मा जालहुल्लाह इल्ला बुशरा लकुम, ये जो हमने इमदाद वाली बात बताई तुम्हें, 1000
3,000 5,000 ये हमने तुम्हारी खुशखबरी तुम्हारे लिए बनाई। वाले तत्मइन्न बिही कुलूबुकुम, और ताकि इस जरिए से तुम्हारे दिल भी मुतमइन हो जाए। लेकिन ये ना समझना हमारी इमदाद करने वाले फरिश्ते थे, नहीं नहीं, वमन नसरो इल्ला मिन इंदिल्लाह। वमन नसरो इल्ला, वमन नसरो इल्ला, इमदाद नहीं आती इल्ला मिन इंदिल्लाह। इमदाद देने वाला कौन है, फतह देने वाला कौन है, और थोड़ी तादाद को कसरत पे गलबा देने वाला कौन है, मोमनों की लाज रखने वाला कौन है। अल्लाह फरमाते हैं ये समझ लो, ये जो हमने बताया 1,000 3,000 5,000 ये तो सिर्फ तुम्हारे लिए दिलजोई के लिए, तुम्हारी हौसला अफजाई के लिए कहा था, वरना फरिश्ते भी तुम्हारी इमदाद कतन न कर सकते थे अगर हम फरिश्तों का साथ न देते। हमने फरिश्तों को कहा था अन्नी माकुम शावश, मैं तुम्हारे साथ हूं, वरना फरिश्ते भी किसी की इमदाद कर सकते नहीं है। अल्लाह फरमाते हैं वमन नसरु इल्ला मिन इंदिल्लाह, इल्लल्लाह अजीजुन, इल्लल्लाह अजीजुन हकीम। जबरदस्त कौन है, हिकमत वाला कौन है, दनाई वाला कौन है, ओ मियां पक्के पक्के मंसूबे बनाने वाला कौन है। हकीम बड़ा दाना है, अजीज बड़ा जबरदस्त है। अल्लाह फरमाते हैं फलम तक तुलूहुम, अल्लाह अल्लाह कहते हैं तुमने उनको नहीं मारा, फलम तक तुलूहुम, उन मुशरकों को तुमने मारा तो उन्हीं ने था, लड़े तो वही थे, लेकिन उनका साथ देने वाला कौन था। तो गोया अल्लाह कहते तुमने नहीं हमने मारा। फलम तक तो लू हम वलाम, तुमने उनको नहीं मारा लेकिन अल्लाह ने मारा। और एक दफा ऐसा भी हुआ जंग के दौरान अल्लाह के पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुट्ठी कंकरियों की भरकर लश्करे मुशरिकीन की तरफ फेंक दी वो मुट्ठी। अब वो लश्कर तो काफी सारा था और आप कोई करीब भी नहीं खड़े थे, करीब भी आदमी खड़ा हो एक दो आदमियों की आंखों तक तो मिट्टी पहुंच सकती है, पूरे लश्कर की आंखों तक मिट्टी का पहुंच जाना ये अल्लाह कह रहा है हमने पहुंचाई थी। वमा रमईता ए मेरे पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वमा रमईता इद रमईता, जब आपने वो मुट्ठी कंकरियों की, वो जो संग्रेदे थे उनकी मुट्ठी आपने फेंकी थी, तो दर हकीकत वो आपने नहीं वलाकिन अल्लाह रमा, वो अल्लाह ने फेंकी थी और पहुंचाई थी उन मुशरिकीन की आंखों तक। अल्लाह के पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह कहते हैं ये इसलिए वाले युबल यल मोमिनीन मिन हो बलान हसना समीउन अलीम, ये अल्लाह ने पहुंचाया। और अल्लाह ही है मुशरिकीन के मकर को खराब और जलील और नाकाम बनाने वाला। अल्लाह मुशरिकीन को कह रहा है इन तस्तफ़ते हो, अगर
फैसला चाहते हो कौन सच्चा है कौन झूठा है, इन तस्तफते हो तो फकद जा अकुमुल फतह, फैसला तो हो चुका है, 70 तुम्हारे सरदार मारे गए और 70 कैदी हुए, और मुकाबले में कितने थे तुमसे, 1/3 हिस्सा, और साजो सामान भी कोई नहीं, असलहा भी कोई नहीं। अब कोई अंधा ही, दिल का अंधा ही ना माने कि कौन सच्चा है कौन हक पर है कौन ना हक पर है, अलग बात है, वरना इन तस्तफते हो फकत जा अकुमुल फतह, अगर तुम फैसला चाहते हो तो फैसला तो हो चुका है। और अगर ये भी हम तुम्हें बता दें कि वह इन तन तहूफ व खैरुल्लकुम, अब आइंदा के लिए अगर बाज रहो तो ये तुम्हारे लिए बेहतर रहेगा। देखा ना, अगर बाज रहो आइंदा के लिए, ऐसी हरकत ना करो तो फहो व खैरुल्लकुम, ये तुम्हारे लिए बेहतर है। और अगर तुमने दोबारा ऐसी हरकत की, इन तऊदू नऊद, हम भी दोबारा तुम्हारा यही अशर करेंगे। मजा आया कि नहीं आया अल्लाह की इमदाद का? अल्लाह कहता है इन तऊदू नऊद, अगर दोबारा करोगे तो हम भी ऐसा ही तुम्हारे साथ करेंगे। और ये हम तुम्हें पहले बता रहे हैं, वलन तुगनियानकुम फियतुकुम शैया, आइंदा भी जिस तरह आज, आइंदा भी तुम्हारी ये बड़ी जमात या टोली तुम्हारे किसी काम ना आएगी। वलौ का सूरत, अगरचे ज्यादा भी हुई, आज भी ज्यादा थी मगर किसी काम नहीं आई, अगर आइंदा भी तुमने दोबारा ऐसा किया, बेशक इससे भी ज्यादा हुए, फिर भी ये तुम्हारी कसरत तुम्हारे किसी काम ना आएगी। वा अल्लाह, ये भी पल्ले बांध लो, वा अल्लाह माल मोमिनी, अल्लाह की इमदाद हमेशा मोमनों के साथ रहेगी। थोड़े होकर ज्यादा को शिकस्त दी, अल्लाह कहते यही तो है यौमुल फुरकान, यही तो है बातल और हक में फर्क वाला दिन। अल्लाह अकबर, एक दिन पहले आपने वहां बता दिया था, हाजा मसरा फुलान इब्ने फुलानिन, वहादा मसरा फुलान इब्ने फुलानिन, आपने पहले ही बता दिया था, इस जगह फलां काफिर गिरेगा, इस जगह फलां इनका सरदार उसकी लाश पड़ी होगी इस जगह वहां। तो सहाबी कहते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो मैदान जंग का आपने मुशाहदा किया तो ये मौजज़ात मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में से है। अल्लाह ने दिल की तसल्ली के लिए अपने पैगंबर को पहले बता दिया और पैगंबर ने भी तसल्ली के लिए अपने उम्मत को पहले बता दिया था, यहाँ फलां काफिर की लाश गिरेगी यहाँ। और सहाबा कहते हैं हमने जब देखा लड़ाई के बाद, फमा अख्तऊ मिन हद्दिम, जो मा हद्दा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो आपने लकीरें जहां जहां खींची थी और बताया था वहीं वहीं उन काफरों की लाशें गिरी हुई थी। ये है अल्लाह की इमदाद। और आपकी एक आदत मुबारक थी, जिस जगह मतलब लड़ाई हुई है, जंग हुई है और आप फतायाब हुए हैं, तो वहां अकामा, वहां सलासलयालन, 3 रात आप वहीं ठहरते थे, कियाम करते थे, जल्दी वापस कूच नहीं करते थे, वहीं 3 रात वहीं कियाम करते थे। अब ये हुआ, 3 दिन गुजरे, 3रे दिन सहाबा कहते हैं रसूल अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरी ऊंटनी पर वो पलान कजावा वगैरह कसो, शुद्ध रह लो, उस पर कजावा कसा गया, वो कस रहे थे लोग तैयार कर, आप एक तरफ चल पड़े, सहाबा-ए-किराम भी साथ चल पड़े।
आप आए एक गड़े के पास और उस गड़े में जिसमें फेंकी गई थी लाशें काफिर सरदारों की, आज कितना दिन हो गए? 3 दिन हो गए। कद जय्यफू, वो तो जिस तरह अपनी बोली में हम कहते हैं कि वो त्रक चुके हैं, मुताफिन हो चुके थे, बदबू। तीसरा दिन है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस गढ़े के किनारे पे खड़े हुए और आपने क्या फरमाया? वजदना मा वादना रब्बुना हक्का, वजदना मा वादना रब्बुना हक्का, हमसे हमारे रब ने जो वादा किया था वो तो हमने सच्चा पाया, हमने तो वादा अल्लाह का सच्चा पाया। अल वजद तुम वादकुम रब्बुकुम हक्का, अब तुम भी पा चुके हो के नहीं वो वादा सच्चा जो तुमसे तुम्हारे रब ने किया था। उन मुतअफ्फिन लाशों से कह रहे हैं, तीसरे दिन अल वजद तुम वादकुम रब्बुकुम हक्का, हमसे हमारे रब ने जो वादा किया वो तो हमने आंखों से देख लिया कि उसने हमारे साथ वो वादा पूरा फरमाया। जो काफरों के साथ वादा किया था वो तुमने पाया कि नहीं, कि वो पूरा हुआ है कि नहीं? उस वक्त हजरत उमर रजी अल्लाह ताला नो बोलने लगे, अतुकल्लिमु अजसादन ला अरवाला। ए अल्लाह के पाक पैगंबर जी, आप ऐसे मुर्दों के साथ, ऐसे जिस्मों के साथ, ऐसे जिस्मों के साथ कलाम फरमा रहे हैं जिनमें रूह भी नहीं है। तो हजरत उमर को यह अकीदा किसने बताया कि जब मरने वाले से रूह निकल जाए तो वो सुनती नहीं है? किसने सिखाया था? शाबाश बोले। हजरत उमर ने यह सवाल क्यों उठाया? अगर मरने के बाद मुर्दे सुना करते हैं तो हजरत उमर को ताज्जुब क्यों हुआ? सुनने वालों को जो हाजरीन थे उनको हैरानी क्यों हुई? अतुकल्लिमु अजसादन ला अरवाह फीहा, ए अल्लाह के पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप ऐसे जिस्मों से बात कर रहे हैं जिनके अंदर रूह नहीं है, मगर हाँ ये कोई कानून वाला मौका नहीं था, ये कुदरत वाला मौका था, अल्लाह की कुदरत के इजहार का मौका था। इसलिए अल्लाह के पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यूं तो नहीं फरमाया, हाँ उमर जिनमें रूह ना भी हो फिर भी वो सुन लेते हैं, नहीं नहीं ऐसा नहीं फरमाया। फरमाया है तुम ले असमा ले मा अकूल लहुम, मा अंतुम बे असमा मिनहुम ले मा अकूल लहुम। मुख्तलिफ अल्फाज के साथ मतलब एक ही है, अल्लाह के पाक पैगंबर फरमा रहे हैं मैं जो बात इनसे कह रहा हूं तुम इनसे ज्यादा नहीं सुन रहे, तुम इनसे ज्यादा नहीं सुन रहे। ये नहीं फरमाया कि ये तुमसे ज्यादा सुन रहे हैं, क्योंकि ये तो फिर कानून बन जाता। पता चला ये कुदरत का इजहार है, अल्लाह अपनी कुदरत से सुना रहा है। लेकिन साथ ही ये फरमाया कि वला किल्ला युजीबूना, मगर ये जवाब देने की सकत
अलआना यस्माउना, ये अब सुन रहे हैं। अलआना न इससे पहले न इसके बाद, ये सिर्फ अब सुन रहे हैं। और हजरत कतादा वही बुखारी की हदीस के नीचे, हजरत कतादा ताबी रहमहुल्लाह की ये तफसीर मनकूल है, अहयाहुमुल्लाह हसरतन व नदमन व नकीमतन, अल्लाह पाक ने उनको शर्मसार करने के लिए, उनको हसरत दिलाने के लिए ये जुमले सुना दिए थे। तो अल्लाह तो सुनाए तो आग को भी सुना सकता है कि नहीं? आग को सुना सकता है या नहीं सुना सकता? कोई एक फैसला तो कर लो। अल्लाह पहाड़ को सुना सकता है, पत्थर को सुना सकता है, अल्लाह आसमान को कह सकता है या समाओ अकलई, अल्लाह जमीन को कह सकता है या अर्जुब लई मा आके, ये अल्लाह पहाड़ को कह सकता है या जिबालो अव्वे भी माहू, अल्लाह आग को कह सकता है या नारो कूनी बर्दम व सलामन अला इब्राहिम। अल्लाह सुनाने पे आए तो उनको भी सुना देता है जिनमें रूह शुरू से ही नहीं डाली गई होती। अल्लाह के सुनाने पर तो कोई एतराज नहीं। असल सवाल है कि क्या मखलूक किसी मुर्दे को सुना सकती है अल्लाह की कुदरत के बगैर? तो उसका जवाब नफी में है। फरमाया हम सुनाना चाहें तो पत्थर को सुनाएं, लेकिन यहां तक आपकी बात है। वमा अंत बिमुस्मिम मन फिल कुबूर, आप कब्र वालों को नहीं सुना सकते। ये हमारी कुदरत है। हम खरकन लिल आदत, 3 दिन के मुतअफ्फिन शुदा जिस्मों को भी सुनाएं सिर्फ उनको जलील करने के लिए, उनको हसरत दिलाने के लिए, उनकी नदामत और नकमत के लिए। हम जो कुछ करना चाहें, हम अला कुल शैयन कदीर हैं। बात समझ आई कि नहीं? तो अल्लाह यही बात समझा रहा है। वलकद नसरकुम अल्लाह बिबदरिल वअंतुम अज़िल्लाह। अल्लाह, ये बदर की लड़ाई के बाद की बात है। अल्लाह कह रहे हैं वलकद नसरकुम अल्लाह बिबदरिल वअंतुम अज़िल्लाह। अल्लाह पहले भी बदर के मकाम पर तुम्हारी इमदाद कर चुका है। वअंतुम अज़िल्लाह, इस हाल में कि तुम बहुत ज्यादा कमजोर थे, बहुत ज्यादा कमजोर थे, तुम कमजोर थे, अल्लाह कमजोर नहीं था। इंसान कमजोर हो अल्लाह फरमाते हैं मैं यतवक्कल अल्लाह फहुवा हसबुहु इन्नल्लाह बालिगु अमरिहि कद जअल अल्लाह लिकुल शैइन कदरा। जो अल्लाह पे भरोसा कर लेता है, किस पे भरोसा? हाँ, भरोसा ढिल मिल नहीं, पक्का भरोसा। वमन यतवक्कल अल्लाह, और जो अल्लाह पे भरोसा कर लेता है तो अल्लाह का वादा है फहुवा हसबुहु, फिर वही उसको काफी है। फिर ये मतलब नहीं फिर वो उसको काफी है, ना ना, माने में हसर है। ये शर्त का जवाब है, ये जजा है। मैं यतवक्कल अल्लाह, ये है शर्त, फहुवा हसबुहु इसकी जजा है। और सुनो, जो अल्लाह पे भरोसा कर लेता है बस अल्लाह ही उसको काफी होता है, फिर किसी और की जरूरत नहीं। इन्नल्लाह बालिगु अमरिहि, और सुन लो के जो फैसला अल्लाह कर लेता है बालिगु अमरिहि, वो अपने फैसले को पूरा करने की ताकत भी रखता है। कद जअल अल्लाह लिकुल शैइन कदरा, अल्लाह ने हर काम के लिए एक वक्त और एक अंदाजा मुकर्रर कर रखा होता है। अल्लाह के यहां ये वक्त है किसी की मुसीबत के टलने का, और क्या होता है
उसी वक्त शैतान उसको उससे शिर्क करवा लेता है। वो समझता है कि मेरे इस काम करने से मुझे फायदा हुआ है, मुझे फुलां के पत्ते चबाने से हुआ है, फुलां मिट्टी खाक शिफा उठाने से हुआ है, फुलां हजरत के तावीज लेने से हुआ है। हालांकि वो वही वक्त मुकर्रा होता है जिस पर अल्लाह ने उसकी इमदाद करनी होती है। ऐन वक्त पर कोई अपने दुनिया का वो टोना टपल्ला बना लेता है तो उसी पे आसरा रख लेता है। हालांकि जो भी काम होने वाला होता है अल्लाह कहते हैं कद जाल अल्लाह लकुल शैइन कदरा। हर चीज का वक्त पहले से तय होता है, हर चीज हर काम का वक्त पहले से तय होता है। इसलिए फरमाया फत्तकुल्लाह, ये उसी आयत में है वो जो है आले इमरान में फरमाया वलकद नसरकुमुल्लाह बिबदरिन व अंतुम अज़िल्ला फत्तकुल्लाह लअल्लकुम तश्कुरून। अल्लाह फरमाते हैं फिर अल्लाह से ही डरते रहो, जब मदद कहां से आनी है तो फिर डरते किससे रहो। फत्तकुल्लाह अल्लाह से डरते रहो, अल्लाह का तकवा दिल में आएगा, अल्लाह का डर दिल में समाएगा, अल्लाह का खौफ दिल में आएगा तो फिर लअल्लकुम तश्कुरून। अल्लाह अकबर, मोमिनों को बेबहा फायदा हुआ और मुशरिक की कमर टूट गई, जजीरतुल अरब में हलचल पैदा हो गई कि ये हम तो समझते थे कि मुसलमानों को तो हम ऐसे ही काट के डाल देंगे, फेंक देंगे, ये किसी के पास तलवार नहीं, किसी के पास घोड़ा नहीं, किसी के पास सवारी नहीं, ये गरीब और यसरिब, वो यसरिब जिसमें वबा बुखार की फूटी हुई थी पहले, वो लोग कहते थे इनको तो बुखार ने खत्म कर दिया, ये कब लड़ सकते हैं। फिर ऊपर से रमजान, 2 हिजरी का वाकया है ना, ये अभी अभी ताजा ताजा तो हिजरत करके गए हुए हैं, 2 हिजरी का वाकया है, 17 रमजानुल मुबारक है, आज कितनी है, 17 ही है, तो अंदाजा लगाएं रमजानुल मुबारक। फिर अरब की गर्मी, अरब की गर्मी, यहां की गर्मी तो आप एसी पे बैठ जाते हैं ना रोजा रख के, वो तो गए हुए थे मैदान जिहाद में, तो अब देखें वो थोड़े से लोग समझते थे इनसे कुछ नहीं होगा, लेकिन अल्लाह कहते हैं जिसके साथ मैं होता हूं उसको किसी और से डरने की जरूरत। आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।